ये रहा चिंटू और ये रहा पिंटू, और चिंटू पिंटू तो बहुत ही खुश है। चलो चलो दोनों को हम दूध पिला लेते हैं। चल चल चल, चिंटू पिंटू ने तो दूध पी लिया और इसने तो ज्यादा दूध पी लिया था, इसलिए वो सो गया। चल तू खड़ा हो जा यहाँ पे। चल चल चल। ओए देखो ये छगन और ये मगन, वाह। और ये देखो इसके पास तो घोड़ा भी है। और ये देखो चिंटू पिंटू की मम्मी यहाँ पे खड़ी हुई है, आज तो उठ गई है, वाह। चलो चलो चलो, इसको ये बेबी की मम्मी का पर्स इसको दे देते हैं। ओके चलो चलो चलो, हमने दे दिया है। ओके तो ये क्या है, ये रहे खिलौने। चलो एक खिलौना इन दोनों का और एक खिलौना इन दोनों का, वाह। ये दोनों तो बहुत ही खुश हो चुके हैं। ओह ये रहा हमारा गैस का सिलेंडर और ये रहा हमारा गैस। चलो चलो इसमें थोड़ा चावल डाल देते हैं। चलो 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 चलो। ओए तुम्हें खाना है ना? हाँ हाँ हमें खाना है। ओके तो तुम्हारे लिए चावल यहाँ पे मैंने रख दिए हैं और थोड़ी देर में ये हो जाएंगे। ओके ओके। ओह यहाँ पे तो बहुत सारे जानवर आ चुके हैं। ओह नो, इन जानवरों का क्या करे? चलो चलो चलो, इन तीनों जानवरों को हम बिठाते हैं हमारे ट्रक में और जाने देते हैं जंगल में। जाओ जल्दी, चलो सब जानवर जंगल में चले जाओ। चलो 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 चलो, हमारे ट्रक को फिर से हमारे घर पे आने देते हैं। वाह। और ये देखो हमारा फोन भी पड़ा हुआ है, वाह। ये फोन तो बहुत ही बढ़िया है। चलो चलो चलो, इसको थोड़ा मिला लेते हैं, इससे चम्मच से हम थोड़ा ये चावल को हिला लेते हैं। चलो चलो चलो, हमारे चावल तो हो चुके हैं, तो चलो हम रख देते हैं इसके पास। ओए चिंटू पिंटू तुम्हें खाना है ना? हाँ हमें खाना है। ये चिंटू तू भी खा ले। खाची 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 खाची। ओके चिंटू ने तो खा लिया, पिंटू के बारी है। खाची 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 खाची। वाह ये दोनों तो बहुत ही खुश हो चुके हैं। ओए तुम दोनों को खाना है? नहीं नहीं हमें नहीं भूख लगी है। ओके तो तुम लोग मत खाओ। चलो चलो चलो, और इसमें तो फोन आया है, चलो हम बात कराते हैं बेबी से। ओए चल चिंटू बात कर ले। हेलो मैं चिंटू बात कर रहा हूँ, आप कौन बोल रहे हैं? मैं बेबी डॉल बात कर रही हूँ। मेरी दुकान पे बहुत ही अच्छे अच्छे कैंडीज, कॉर्न और बहुत ही अच्छे अच्छे एक सोडा भी है, तुम्हें लेनी है? हाँ हाँ मुझे लेनी है। ओके तो मैं तुम्हारे घर पे आती हूँ। ओके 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 आ जाओ मेरे घर पे। तो चलो बेबी डॉल के पास हम चलते हैं। और ये रही हमारी बेबी डॉल। बेबी डॉल तो ट्रैक्टर में बैठी हुई है। ओए बेबी डॉल चल चल, चिंटू के घर चल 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 चल। आने दे आने दे आने दे, सीधा आने दे। ओए ओए थोड़ा राइट पे ले। चल जाने दे जाने दे जाने दे जाने दे जाने दे। ना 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 ना। ओए चिंटू आजा तरफ, इस तरफ आजा। नीचे के नीचे के नीचे के नीचे। बोल मैं तुझे यहाँ पे बिठा देता हूँ, तुझे क्या चाहिए बोल। यहाँ से सब कुछ दिख रहा है अच्छे से। बोल तुझे क्या चाहिए? मुझे एक ये सोना चाहिए और एक गुल्फी चाहिए और एक चाहिए कौन। ओके तेरे लिए मैं गुल्फी, कौन और एक सोडा ले लेता हूँ। चल चल तू वहाँ पे बैठ जा। चल तेरे लिए ये रही गुल्फी, ये ले तेरी गुल्फी, ये तेरा कौन और ये रही तेरी सोडा। वाह ये तो बहुत ही खुश हो चुका है। अब बारी है इसकी। ओए पिंटू तेरे को क्या चाहिए? मेरे को एक कैंडी चाहिए और एक ये चाहिए, ये फ्राइज। तो चलो मैं भी तुझे फ्राइज दे देता हूँ और एक दे देता हूँ कैंडी। चल तू बैठ जा यहाँ पे। चल ये ले तेरी कैंडी और ये ले तेरी फ्राइज। चलो ये दोनों तो बहुत ही खुश हो चुके हैं और इसके पास तो बहुत ही अच्छी अच्छी कैंडीज आ चुकी है और कौन भी आ चुका है और सोडा भी आ चुका है। तो ये दोनों तो बहुत ही खुश हो चुके हैं। वाह ये दोनों तो खुश हो चुके हैं। वाह ओ ये रहा बेबी की मम्मी का किचन। चलो बेबी की मम्मी को पहना देते। उठ जा चल, तेरा किचन तेरे पास रख, हमें दे दे ये। अरे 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 वाह। डिंचका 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 डिंचका। ओए तुम दोनों को खाना नहीं है? अरे यार तो ये दे दे कौन इसको। चल ये रे छगन, ये चिन कौन तेरा, ये ले। ये फ्रेंच फ्राइज तेरी, ये ले। चल दोनों सब खाने लगो, चारों खुश, हम भी खुश तुम भी खुश। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, बाय बाय।